हवाओं के लबों से बहते झरने गुनगुनाएंगे, सुरों को साज को आनंद बख्शी याद आएंगे। वाह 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 वाह। My name is Rakesh, I'm son of Mr. Bakshi, Anand Bakshi. And when I meet film people and his fans and I say ke my father said this, my father wrote that, they say don't say father. Mr. Vijay Akela also once told me, don't say daddy, say Bakshi Saab, say Bakshi. And after my father died, I got to know my father better. Because I mujhe hamesha ye complex tha ke yaar, Vijay ji itna jante hain Bakshi Saab ke baare mein, dad ke baare mein. And I meet his fans and they tell me, yaar Bakshi Saab ne wo gaana likha hai, wo antra aisa likha tha, wo mukhda aisa likha tha. Ke yaar, I don't know these things yaar, ye sab log jante hain. And it took me about 6, 7, 8 years to realize that there's nothing wrong in that. Because it is not possible for me to know my father like Vijay Akela knows my father. Because these are his fans, his chahne wale. My father was a daddy for me. Our concerns were pocket money, tickets for the movies that were releasing every week. Every week he should have a release. 650 films in 48 years, every her week there was a release. And other things which you are connected with your father and your mother for, you know, emotional needs or, you know, whatever. तो मुझे कम से कम 8 साल लगे टू गेट ओवर दिस इन्फेरियरिटी कॉम्प्लेक्स के लोग मेरे पिताजी को मेरे से अच्छा जानते हैं बिकॉज दे सॉ हिम एज अ राइटर आई सॉ हिम जस्ट एज अ फादर नथिंग मोर बट ओवर द ईयर सो आई स्टार्टेड एडुकेटिंग माई सेल्फ अबाउट हिम एंड आई स्टार्टेड कलेक्टिंग हिज म्यूजिक कलेक्टिंग हिज सॉन्ग्स एंड आई थिंक आउट ऑफ 3,500 सॉन्ग्स आई हैव ऑलमोस्ट गॉट 3,400 सॉन्ग्स आई स्टार्टेड अ ग्रुप ऑफ हिज ऑन फेसबुक एंड द इंटेंशन वाज नंबर टू The intention was just to, you know, just to be there, out there and share his stuff with people. But the good thing is that from that group, I got so much more information about him, which I could not have known, you know, being a son. Because I never saw him as anything more than just a father, you know. I wanted to make some AVs of my dad's unpublished songs and some unpublished material and some video recordings of him singing at home. Ghar pe gaana ga rahe hain, Nusrat sahab ke saath, Nusrat Fateh Ali Khan sahab, Talat Aziz sahab. तो ये चीज़ें तो नोबडी इज़ हर्ट नोबडी हैज़ सीन एवर बिफोर तो मैंने सोचा यार ये दुनिया में बांटा जाए बिकॉज दे डोंट बिलोंग टू मी एनीवेज ये तो उनकी चीज़ इट बिलोंग्स टू एवरीबडी बिकॉज ही बिलोंग्स टू एवरीबडी नॉट टू मी ओनली सो आई सेड यार आई कांट स्पीक माई फादर आई कैन ओनली स्पीक माई फादर ऑन अ पर्सनल लेवल आई हर्ड हिम आई हैव सीन हिम राइटिंग सॉन्ग्स आई हैव यू नो सीन हिज फिल्म्स बट इफ यू वॉन्ट रियली वॉन्ट समवन टू स्पीक अबाउट माई फादर एज अ राइटर देन आई थॉट विजय अकेला इज अ फैंटास्टिक चॉइस प्रॉब्ली द बेस्ट चॉइस Because he also followed Bakshi Saab's words. एक एक वर्ड इन्होंने बख्शी साहब का सुना है उसको एब्जॉर्ब किया है उसमें मतलब निकाले हैं कि दुनिया के लिए क्या मतलब है मेरे लिए क्या मतलब है उस चीज़ों में एंड ही मैनेज टू गेट लॉट ऑफ गुड इन्फॉर्मेशन फ्रॉम बख्शी साहब अबाउट हिमसेल्फ अबाउट हिज राइटिंग एंड एवरीथिंग एंड आई रिमेंबर ही टोल्ड मी वंस बख्शी साहब से मैंने पूछा कि आपको इंस्पिरेशन कहाँ से मिलती है ही सेड आई रीड रीडर्स डाइजेस्ट I get all my stories and my ideas, emotions from there. So simple things, but just yeah, such a wide, you know, meaning to it. So I said the best person to speak on Bakshi Saab as a writer is Vijay Akela. So I invite him over here to share his gems with you. एक शेर मुझे फिराक गोरखपुरी का याद आ रहा है। हंसते खेलते आए थे मैं खाने में फिराक, थोड़ी शराब पी ली तो संजीदा हो गए। 1969 का जिक्र है। जब मेरी माँ जी चंदा है तू मेरा सूरज है तू ओ मेरी आँखों का तारा है तू गीत गा के न सिर्फ मुझे सुलाती थी जगाती थी बहलाती थी फुसलाती थी बल्कि मुझे हर तरह से मनाती थी और इसी तरह से मुझे आनंद बख्शी साहब से पहला परिचय हुआ था आज तक मैं आनंद बख्शी के गीतों के ज़रिए ही अपनी सोच अपनी थॉट को एक जगह पे पहुंचाता हूं। आनंद बख्शी तो एक ऐसे फिलोसोफर के नाम है जिनकी हर बात में बात है आनंद बख्शी ने कहा था 1980 की फिल्म में 1980 की फिल्म में आशा में कि शीशा हो या दिल हो आखिर टूट जाता है दिल हो या शीशा हो इसकी मंजिल इसका फाइनल डेस्टिनेशन टूटना है फिर हम किसी दिल के टूटने पे रोते क्यों हैं हमने कितने शौक से कितना संजो के लाया था उस शीशे को लेकिन वो तो फाइनल डेस्टिनेशन की तरफ जा रहा है व्हाई टू वरी
आनंद बख्शी ने एक फिल्म में लिखा, अनुरोध नाम की एक फिल्म थी जिसमें, जो फिल्म 76-77 में आई थी, उसमें एक गाना है, तुम बेसहारा हो तो किसी का सहारा बनो। देखिए कैसी बात कर रहे हैं, तुम बेसहारा हो तो किसी का सहारा बनो, तुमको अपने आप ही सहारा मिल जाएगा। कश्ती कोई डूबती पहुंचा दो किनारे तक, तुमको अपने आप ही किनारा मिल जाएगा। कहते हैं जीवन तो एक जैसा होता है, जब वो कहते हैं कि जीवन तो एक जैसा होता है, तो वो प्राइम मिनिस्टर के लिए भी कह रहे हैं, तो वो रामदेव बाबा के लिए भी कह रहे हैं, तो वो हमारे और आपके लिए भी कह रहे हैं, हाउस वाइफ्स के लिए भी कह रहे हैं, सड़कों पे लोग जो हैं उनके लिए भी कह रहे हैं। जीवन तो एक जैसा होता है, कोई हंसता कोई रोता है, सब्र से जीना आसान होता है, फिक्र से जीना मुश्किल होता है। तुम हो एक अकेले तो रुक मत जाओ, चल निकलो, तुमको अपने आप ही किनारा मिल जाएगा, सहारा मिल जाएगा, रस्ते में कोई साथी तुम्हारा मिल जाएगा। तुम बेसहारा हो तो किसी का सहारा बनो, तुमको अपने आप ही सहारा मिल जाएगा। अगर हम इस बात को समझ लें तो फिर क्या गम और कैसा गम। और गम पे याद आया कि दुनिया में कितना गम है, मेरा गम कितना कम है, लोगों का गम देखा तो मैं अपना गम भूल गया। मैं बहुत सौभाग्यशाली हूँ, बहुत फॉर्चुनेट हूँ मैं कि मैंने बख्शी जी के साथ कम से कम 300 शामें गुजारी हैं। और यही सवाल जो आपके हमारे मन में है उनसे पूछता रहता था। बख्शी जी ने मुझे इसका जवाब ऐसे दिया कि जब भी कोई कैमरा उठाओ फिल्म बनाने के लिए और कैमरे का बटन ऑन हो जाए, और जब आपका कैमरे का बटन आपने ऑफ किया, जितनी देर में एक कहानी बन जानी चाहिए। बख्शी जी के सारे गाने जब से वो लिख रहे हैं 1958 से लेके 2002 तक जब वो गुजरे, उनके सारे गाने कहानियों को आगे बढ़ाते थे। देखिए कैसे कहानी बन रही है, कैसे कैमरा ऑन हुआ है और ऑफ हुआ है, तो कितनी कहानी बन गई है, कैसे बख्शी साहब ने कलम उठाया है और कलम जब पेन का ढक्कन बंद कर दिया है तो कैसे पूरी कहानी बन गई है। देखिए एक लड़का और एक लड़की बातें कर रहे हैं, अच्छा तो हम चलते हैं, फिर कब मिलोगे? जब तुम कहोगे। कल मिलो या परसों? परसों नहीं, नरसों। कहाँ? वहीं जहाँ कोई आता जाता ना हो, जुमेरात को। हाँ हाँ, रात को, जुमेरात को। वहीं कहाँ? वहीं जहाँ कोई आता जाता ना हो। अब अंतरा देखिए कहानी आगे बढ़ गई है, अब मिलने की बात हो गई है, अब नेक्स्ट डे की मुलाकात हो रही है। मुलाकात में क्या बात हो रही है कि किसी ने देखा तो नहीं तुम्हें आते? नहीं, मैं आई हूँ छुपते छुपाते, देर कर दी बड़ी, ज़रा देखो तो घड़ी। ओफो मेरी तो घड़ी बंद है, तेरी ये अदा मुझे पसंद है, देखो बातें बातें कर लो जल्दी जल्दी, ये ना कहना अभी आई अभी चल दी, तो आओ बैठें पास पल दो पल, आज नहीं कल। क्यों क्यों आज नहीं कल, ये तो एक बहाना है, वापस घर भी जाना है, कितनी जल्दी ये दिन ढलते हैं, अच्छा तो हम चलते हैं। ठीक है, अब जो सेकेंड अंतरा है, अच्छा इसमें अंतरा अभी ख़त्म नहीं हुआ, अच्छा तो कितनी जल्दी ये दिन ढलते हैं, अच्छा तो हम चलते हैं, फिर कब मिलोगे? जब तुम कहोगे। कहाँ? अब नहीं ये पूछा जा रहा है कि वहीं जहाँ कोई आता जाता ना हो, नहीं, अब आगे बढ़ चुकी है कहानी, यहीं यहाँ कोई आता जाता नहीं, विल मीट हियर, क्योंकि यहाँ हमने आज देख लिया कि कोई आता जाता नहीं है, अब हम यहीं मिलेंगे, अब हम यहीं मिलेंगे। लेकिन अगले दिन जब वो मिलने आए तो किसी ने देख लिया, इतनी रिमोट तो जगह होती नहीं है, देख लिया लोगों ने, तो क्वेश्चन ही हो रहा है, पहला सवाल ही है, उड़ा है किस लिए तेरा रंग गोरी, हमारी पकड़ी गई है बस चोरी, कैसे हुआ ये गजब, मेरा आंचल जो जरा ढल गया सारी दुनिया को पता चल गया। कोई पोएट्री वर्ल्ड की इससे बड़ी नहीं हो सकती है, ये मैं आज दावा कर रहा हूं, वर्ल्ड की कोई पोएट्री इससे बड़ी नहीं हो सकती है, जब लड़की, जब बिलवेड कहती है मेरा आंचल जो जरा ढल गया सारी दुनिया को पता चल गया। मैं सोच के हैरत में हूं कि आनंद बख्शी का मोहन कुमार के साथ, आनंद बख्शी का शक्ति सामंत के साथ, आनंद बख्शी का जय ओम प्रकाश के साथ कैसा रिलेशन होगा। क्या उस जमाने में चुगली लगाने वाले लोग या बातें भड़काने वाले लोग नहीं होंगे? होंगे, लेकिन 25 साल तक एसोसिएशन चल रहा है, 18 साल तक एसोसिएशन चल रहा है,
24 साल तक एसोसिएशन चल रहा है। एक बार आनंद बख्शी ने अगर शक्ति सामंत के लिए लिखा तो 25, 30, 35 साल तक के लिए लिखा। कैसे लोग होंगे वो, कैसे दुनिया होगी, कितना फेथ होगा लोगों पे। ऊपर मेरा नाम लिखा है, अंदर ये पैगाम लिखा है, ओ परदेश को जाने वाले, लौट के फिर ना आने वाले, सात समंदर पार गया तू, हमको जिंदा मार गया तू, खून के रिश्ते तोड़ गया तू, आँख के आंसू छोड़ गया तू, कम खाते हैं कम सोते हैं, बहुत ज़्यादा हम रोते हैं, चिट्ठी आई है आई है आई है। सूनी हो गई शहर की गलियाँ, तुम जब थे हमारे मोहल्ले में, हमारी गलियों में, तो कितना एक चहल पहल होता था, हमारे घर में के तुम बेटे थे तो लगता था ऐसा कि तुम्हारी वजह से रौनक है, वो सारी रौनक तुम लेके चले गए। क्या बात, अब हम माँ बाप हैं ना जो तुम्हारे बिना अकेले हो गए हैं, और बड़ी बुरी बुरी हालत है। सूनी हो गई शहर की गलियाँ, कांटे बन गई बाग की कलियाँ, कहते हैं सावन के झूले, भूल गया तू हम नहीं भूले, तेरे बिन जब आई दिवाली, दीप नहीं दिल जले है खाली, तेरे बिन जब आई होली, पिचकारी से छूटी गोली, पीपल सूना पनघट सूना, घर शमशान का बना नमूना, फसल कटी आई बैसाखी, तेरा आना रह गया बाकी। क्या बात है। और आनंद बख्शी जानते थे कि गागर में भी अगर सागर भरा जाए फिर भी कुछ ना कुछ कहने को बाकी हो जाता था। अब गौर करेंगे पुराने ज़माने के गानों में, पहले दो अंतरे में चाहे हीरो और हीरोइन के बीच डुएट गाना हो तो एक ने बात कही, फिर दूसरे अंतरे में दूसरे ने बात कही, मगर तीसरा जो अंतरा था वो एक समअप करता था चीज़ों को। अभी दो अंतरे हमने आपके सामने पढ़ दिए चिट्ठी की, लेकिन जो तीसरा अंतरा है ना वो जानलेवा है। उसके बाद भी कोई इंसान अगर नहीं सुने, उसको लौट के नहीं आ जाए, वो दुबई से, ये गाने का पिक्चराइजेशन दुबई में, इसलिए मैं दुबई का नाम बार बार ले रहा हूँ, उसके बाद भी नहीं आ जाए तो उसको समझाया नहीं जा सकता है। क्या कहते हैं, पहले जब तू खत लिखता था कागज में चेहरा दिखता था, इससे बड़ी कोई पोइट्री हो सकती क्या है? बात है। पहले जब तू खत लिखता था कागज में चेहरा दिखता था, बंद हुआ ये मेल भी अब तो, खत्म हुआ ये खेल भी अब तो, डोली में जब बैठी बहना रास्ता देख रहे थे नैना कि अब आओगे अब आओगे अब आओगे, डोली में बैठी जब बहना रास्ता देख रहे थे नैना, मैं तो बाप हूँ मेरा क्या है, तेरी माँ का हाल बुरा है, तेरी बीवी करती है सेवा, सूरत से लगती है बेवा, तूने पैसा बहुत कमाया, इस पैसे ने देश छुड़ाया, देश पराया छोड़ के आजा, पंछी पिंजरा तोड़ के आजा, आजा आजा, उम्र बहुत है छोटी, अपने घर में भी है रोटी। 10 साल और बीते और बख्शी जी के पास एक फिल्म आई दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, और बख्शी जी की कलम जो है वो और शार्प हो गई। वो गाना है कि कोयल कूके हुक उठाए, यादों की बंदूक चलाए, बागों में झूलों के मौसम वापस आए रे, घर आजा परदेसी तेरा देश बुलाए रे। इसमें बख्शी साहब ने अंतरे की स्टार्टिंग ही इतनी ज़्यादा गहरी की है कि हम क्या कहें आपसे। कहते हैं, इस गांव की अनपढ़ मिट्टी पढ़ नहीं सकती तेरी चिट्ठी, सो यू हैव टू कम, डोंट राइट लेटर्स। क्या बात है, वाह। डोंट राइट लेटर्स, जैसा कि राकेश ने कहा कि बहुत सारे लोग रो रहे थे, झूठे आंसू भी मत दिखाओ, यू हैव टू कम बैक। ये गाना बजेगा और आप लोग रोएंगे, जरा नॉस्टैल्जिया में चले जाएंगे, नो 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 नो, कम बैक। इस गांव की अनपढ़ मिट्टी पढ़ नहीं सकती तेरी चिट्ठी। इस गाने को जिसने याद किया हुआ उनसे आप कहिए कि भाई देखिए, दिलवाला दुल्हनिया ले जाएंगे में एक गाना है, घर आजा परदेसी तेरा देश बुलाए रे, उसमें ये लाइन है कि इस गांव की अनपढ़ मिट्टी पढ़ नहीं सकती तेरी चिट्ठी, तो वो कहेगा आपसे कि मैं तो इस गाने को गाता हूँ या गाती हूँ, बट हमने कभी ध्यान नहीं दिया है। तो मुझे तो लगता है कि ये तो म्यूजिक ने इस गाने के साथ जुल्म किया है, इससे तो बढ़िया था कि जिस तरह मैं पढ़ रहा हूँ बिना एक म्यूजिकल नोट के और आपके सारी बातें समझ में आ रही हैं, तो ज़्यादा बढ़िया होता कि इसको ऐसे पढ़ा जाता, ऐसे फिल्म में रखा जाता, ये तो म्यूज़िक ने जुल्म कर दिया। मैं सुभाष घई की एक आने वाली फिल्म मजनू है जिसमें आनंद बख्शी ने जो गज़ल लिखी है उसको देखिए, आपको लगेगा कि, और इस गज़ल को सुनेंगे तभी आपको लगेगा
कि आसान बात वही सिर्फ कर सकता है जिसको मुश्किल बातें करनी आती हैं। फिल्मी गाने वही लिख सकता है जिसको पोइट्री का नॉलेज है, उसको पूरा मीटर पता है, लेकिन वो जान की गहरी बातें नहीं कर रहा है, क्योंकि मालूम है उसको कि फिल्मों को देखने वाले सारे तबके के लोग हैं, और ये जो इतना गहरा पोइट्री कर सकता है वही है जो इतनी आसान लैंग्वेज में गाने लिख सकता है। आपके लिए भी अचीवमेंट होगा क्योंकि ये गाना अभी आया नहीं है। गौर से सुनिए, मुझे लगता है कि बख्शी साहब ने खुद अपने बारे में कहा है। Can I just introduce the song, why the song was written? Please. I think around 1980s, Bakshi saab lost confidence in himself. He felt ke stand, I feel like a teacher. Around, I think, 1980s, my father felt that he's no good. Although he wrote Naam, 86, na, hmm. 86, all these, lot of good films in that period also. But he started feeling that he's absolutely no good and he will not be able to perform any longer. तो अपने आप को हौसला देने के लिए उन्होंने ये कविता लिखी थी जी। और ये कविता लिखी गई थी, ये कविता वो खुद ही टू सिंग इट टू हिमसेल्फ, जब उनको लगता था कि यार मैं ये गीत नहीं लिख सकता या मैं इस इतनी मुश्किल कहानी को मैं नहीं लिख सकता, इस इतनी मुश्किल कहानी में मैं गाने नहीं लिख सकता, तो उन्होंने ये गीत लिखा था अपने लिए और इन्होंने इसको अपने एक मोनो प्लेयर में रिकॉर्ड किया था। और ये जब वॉक पे जाते थे तो ये गाना अपने आप ही टू सिंग इट टू हिमसेल्फ टू बिल्ड हिज कॉन्फिडेंस, टू बिल्ड हिज सेल्फ एस्टीम एंड टू गेट टू पावर हिमसेल्फ के आई नीड टू राइट, आई नीड टू डिलीवर, आई नीड टू यू नो, बिकॉज ही इज प्रॉमिस समबडी ही विल राइट द सॉन्ग्स। तो ये गीत अपने लिए, अभी लोग कहते हैं कि यार बख्शी साहब का ये गाना मुझे इंस्पायर किया, वो गाना मुझे इंस्पायर करता है, ये वो गीत है जो बख्शी साहब को इंस्पायर करता था। इस गीत से उन्होंने और 2000 गाने लिखे। फ्रॉम द पावर ऑफ दिस वन पोएम ही रोट 2000 मोर सॉन्ग्स आफ्टर दैट। सो कैन यू इमेजिन व्हाट पावर इट मस्ट बी हैविंग फॉर अदर्स। बख्शी साहब कहते हैं, जैसा कि इन्होंने कहा कि खुद अपने लिए कह रहे हैं, सच्ची बात है, ये पढ़ने के बाद लगता ही है कि वो पहले अपने लिए कहते हैं फिर बाद में फिल्म के कैरेक्टर के लिए कह रहे होंगे। ये उदित नारायण जी की आवाज़ में रिकॉर्ड हुआ है, देखिए कब आता है। मैं कोई बर्फ नहीं हूँ जो पिघल जाऊँगा, कितनी सिंपल और कितनी गहरी दोनों बातें हैं। मैं कोई बर्फ नहीं हूँ जो पिघल जाऊँगा, मैं कोई हर्फ नहीं हूँ जो बदल जाऊँगा, मैं कोई बर्फ नहीं हूँ। देखिए आपको वाह वाह करना पड़ेगा, ठीक है, इस तरह खामोशी से कैसे, या तो आप मुझे माशूक बना लीजिए या मेरे माशूक आप लोग बन जाइए, या तो मुझे बिलविड मान लीजिए या मुझे मानने दीजिए बिलविड आप लोगों को। अब इंटरेक्शन अगर बिलविड नहीं करेगी तो कैसे मज़ा आएगा। मैं कोई बर्फ नहीं हूँ जो पिघल जाऊँगा, मैं कोई हर्फ नहीं हूं जो बदल जाऊंगा। हर्फ यानी लेटर। मैं कोई बर्फ नहीं हूं जो पिघल जाऊंगा, मैं कोई हर्फ नहीं हूं जो बदल जाऊंगा। मैं सहा